फ्रेंड्स, इस ब्लूटूथ एम्पलीफायर में प्रॉब्लम देख लेते हैं क्या है। ये हमने पावर दे दिया है, ये देखिए। इसमें इसकी वॉइस बहुत ही लो है फ्रेंड्स, इसके अंदर वॉइस बहुत ही कम आ रही है। इसमें यही प्रॉब्लम है। इसे ओपन कर लेते हैं, देखेंगे। ये देखिए, इसके अंदर मेन वॉल्यूम में कनेक्शन नहीं है। बॉस ट्रेबल, ये तीनों के तीनों वॉल्यूम ख़राब है। हम इसे जो है मास्टर वॉल्यूम सबसे पहले हम चेंज करेंगे और उसके बाद देखेंगे। ये हमने निकाल दिया है। ये हमारे पास दूसरा एक है, उसे हम लगा के चेक करेंगे। इसे टाइट कर देते हैं। ये देखिए, हमने दूसरा लगा दिया है। इसे पावर देके देखते हैं। FM mode। फ्रेंड्स, फॉल्ट हमारा ओके हो गया है। ये देखिए, एकदम ओके है।